वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू. वेलकम यू ऑल इन क्लास 12 इकोनॉमिक्स. सो एज यू नो दैट फ्रॉम 8th ऑफ द मार्च योर न्यू सेशन ऑफ क्लास 12 हैज़ गोइंग टू स्टार्टेड. सो इन द इकोनॉमिक्स इन द लास्ट क्लासेस आई थिंक इन क्लास 11 वी हैव ऑलरेडी डिस्कस द माइक्रो इकोनॉमिक्स एज वेल एज द statistics for economics, right? So in class 12 we are going to study the macroeconomics. So your economics is divided into two parts, okay? So in the first part, part A, you are going to study is in macroeconomics, right? Microeconomics we have already discussed in the 11, and in the class 12 we are going to discuss the macroeconomics. As well as the second part, part B, it is the Indian economic development, okay? So, in the class 12, you are going to face the overall 22 chapters. I think 12 chapter is of from macroeconomics and the 10 chapter is from the Indian economic development, okay? So, one by one, we will discuss all those chapters. As well as thoroughly we will discuss what is the different components, what are the different concepts. One by one we will discuss, okay? So in today's class, first of all, we should know what we are going to study. हमें ये जानना चाहिए कि हमें पढ़ना क्या है, ठीक है? तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं that is macro, in the macroeconomics, the first one is national income and related aggregates, right? Unit 1 is related to your national income and the related aggregates. So first of all, we will discuss the some basic concepts like consumption goods, capital goods, final goods, intermediate goods, stock and flow, gross investment and depreciation, right? So first of all, we will discuss the consumption goods. So what are the different consumption goods? Like capital goods, intermediate goods. What are the capital goods? Those goods which are further used for the production, and the consumer goods are which the directly satisfy the wants of the any consumer, right? So we will discuss consumption good, capital goods, final goods, which is at the last it can be used by the final consumer. What is stock? Is talk about the point of time and the flow. It talk about in the case of variable which we are taken in the period of time. We will discuss the gross investment. What is gross investment, net investment, as well as depreciation. We will discuss all these things. Next we will discuss the circular flow of income. So how the income in the economy circulate, okay? इकोनॉमी में ये जो इनकम होती है वो कैसे सर्कुलेट करती है, राइट? सो हम लोग पहले देखेंगे टू सेक्टर मॉडल. देखिए इन दिस यू फोर सेक्टर मॉडल्स आर देयर, फोर सेक्टर्स आर देयर बेसिकली. फर्स्ट सेक्टर इज हाउस होल्ड सेक्टर, सेकेंड वन इज प्रोड्यूसर सेक्टर, थर्ड वन इज योर गवर्नमेंट सेक्टर, एंड द फोर्थ वन इज रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, राइट? So it is a four sector model, but in your syllabus you have to study only the two sector model, right? So in the two sector model we will discuss the method of the calculating the national income, how the national income of the country will calculate value. So there are different measurement of the calculating the national income. First of all is value added or the प्रोडक्ट मैथड. ओके, ये वैल्यू एडेड और प्रोडक्ट मैथड क्या होता है. नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे इनकम मैथड क्या होता है. नेक्स्ट वी विल डिस्कस दी एक्सपेंडिचर मैथड, राइट? सो वी विल डिस्कस ऑल दो टॉपिक इन द अपकमिंग वीडियोज एज वेल एज दी ऑफलाइन एंड दी ऑनलाइन क्लासेज. नेक्स्ट वी विल डिस्कस दी एग्रीगेट्स रिलेटेड टू दी नेशनल इनकम. ओके, वॉट आर द डिफरेंट एग्रीगेट्स विच इज रिलेटेड टू दी नेशनल इनकम. So first one is GNP, gross national product. मतलब gross national product क्या होता है. next हम लोग discuss करेंगे net national product क्या होता है. next we will discuss the
GDP and the NDP means gross domestic product and the net domestic product at the market price and the factor cost, and what is real GDP, what is nominal GDP. We will discuss these points one by one. Next topic of your unit one, that is GDP and the GDP. GDP, welfare, what is green GDP. We will discuss all this topic. So you no need to worry about this. What are the different topics that we are not going to study. You have patience. We will discuss one by one all those chapters or the topics one by one in the thoroughly manner, right? Next unit that we are going to discuss, that is unit 2, right? So in the unit 2, that is money and banking, right? Money and banking kya hota hai? So what is the meaning of the money? Money kya hota hai? Okay, pehle hum log ye janenge. We always talk about the money. But we should know what is the meaning of money. Ki money hota kya hai? So meaning padhenge hum log. Then hum log kya padhenge? Supply of money. Money ki supply kya hai? Currency held by the public. Net demand deposit held by the commercial bank. What are the different demand deposit which is done by the commercial bank, as well as we have discussed the barter system. What is barter system? What are the functions? What are the different limitations of the barter system? And these limitations become the functions of the money. Yahi sare jo bhi aap keh sakte ho ki jo limitations the, that is in the barter system we can't store of the value. It can't be used as the unit of value, as the medium of exchange. We can't use as the standard of deferred payment in the case of barter system, because in the barter system it is the CC economy, means commodity to commodity economy. Okay, so these all are the limitations which become the functions of the money. So in the money there are four functions. We can say that money can be used as a unit of value, as we can use as the medium of exchange, store of value, standard of deferred payment. Okay, we can use these one by one, right? So next topic that we are going to study is money creation by the commercial banking system. Okay, how the commercial bank do the money creation? Money ko kaise commercial bank create karta hai? Okay, so we will discuss what is commercial bank. Next hum log discuss karenge central bank kya hota hai, theek hai? Central bank kya hai and the its function, its functions kya kya hai. Example central bank hamari country mein kaun hai? Central bank hamari country mein hai, that is Reserve Bank of India. Fir hum log kya padhenge, iske different functions padhenge. Bank of issue means ki सेंट्रल बैंक हैज़ सोल अथॉरिटी टू इशू द करेंसी. ओके, सेंट्रल बैंक के पास एक सोल अथॉरिटी होती है कि वो करेंसी को इशू करती है. इट इज़ ऑल्सो द गवर्नमेंट्स बैंक, गवर्नमेंट का भी बैंक होता है. जो डिफरेंट बैंक्स होते हैं उनका भी क्या होता है, बैंकर्स बैंक, बैंक जो है डिफरेंट कमर्शियल बैंक उनका भी बैंक होता है. कंट्रोल करता है क्रेडिट को, जो भी क्रेडिट इकॉनमी में सर्कुलेट हो रहा है मनी सप्लाई, उसको भी क्या करता है, ये कंट्रोल करता है. कैसे करता है? विद दी डिफरेंट मेजर्स. ओके, डिफरेंट मेजर्स के थ्रू. आप इस मेजर्स में क्या क्या आ जाते हैं? दो मेजर्स यूज़ करता है सेंट्रल बैंक, दैट इज क्वांटिटेटिव, नेक्स्ट है क्वालिटेटिव, राइट? क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव मेजर्स के थ्रू क्या करता है ये, इसका कोई भी क्रेडिट को कंट्रोल करता है. अब क्वांटिटेटिव मेजर्स में डिफरेंट मेजर्स को हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है? उसमें क्या क्या हो सकता है? पहला क्वांटिटेटिव में आपका बैंक रेट, नेक्स्ट है रेपो रेट, थर्ड है रिवर्स रेपो रेट, फोर्थ है आपका ओपन मार्केट ऑपरेशन OMO जिसको कहते हैं, और लीगल रिजर्व रेशियो. अब लीगल रिजर्व रेशियो में हम लोग को पढ़ना है CRR एंड SLR, राइट?
तो ये क्या हो गया, ये सारे डिफरेंट क्वांटिटेटिव मेजर्स हैं जिसमें बैंक रेट होता है, रेपो रेट होता है, रिवर्स रेपो रेट होता है, ओपन मार्केट ऑपरेशन होता है, CRR होता है, SLR होता है. सो ये सारे जो है कंसेप्ट ऑफ योर क्वांटिटेटिव मेजर्स, इनके हेल्प से ही कमर्शियल बैंक क्या करती है, क्रेडिट को इकोनॉमी में कंट्रोल करती है. ठीक है, तो ये हो गया. नेक्स्ट होता है इसके डिफरेंट क्वालिटेटिव मेजर्स. ओके, क्वालिटेटिव मेजर्स की जब हम लोग बात करते हैं, सॉरी, क्वालिटेटिव मेजर्स. ओके, क्वालिटेटिव मेजर्स में क्या क्या आ जाते हैं, डिफरेंट मेजर्स, जिसमें सबसे पहला आ जाता है आपका मॉरल सिचुएशन. नेक्स्ट है सेलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल. नेक्स्ट है दैट इज मार्जिन रिक्वायरमेंट, राइट. ओके, सॉरी, ओके. सो वी कैन से दैट दी ये सारे क्या होते हैं, क्वांटिटेटिव एज वेल एज क्वालिटेटिव मेजर्स होते हैं, विच इज़ यूज्ड बाय दी एनी कमर्शियल, सॉरी, सेंट्रल बैंक. नेक्स्ट हम लोग जो पढ़ेंगे वो क्या होगा आपका, डिटर्मिनेशन ऑफ इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट. क्योंकि जो भी इनकम की सिचुएशन होती है या एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन होती है वो कहाँ पर डिटरमाइन होती है, राइट. तो उसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे एग्रीगेट डिमांड एंड इट्स कॉम्पोनेंट, वॉट आर द डिफरेंट AD क्या होता है, एग्रीगेट डिमांड क्या है और उसके डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स क्या है, इसको डिस्कस करेंगे. नेक्स्ट हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे MPC एंड MPS, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम एंड मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम और एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम. नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव एंड मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव. नेक्स्ट हमें क्या पढ़ना है इसमें, शॉर्ट रन इक्विलिब्रियम लेवल, सॉरी, शॉर्ट रन इक्विलिब्रियम आउटपुट, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे व्हाट इज इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर. मल्टीप्लायर क्या होता है, इट इज़ दी डेल्टा वाई अपॉन डेल्टा आई. सो डेल्टा आई से हम लोग क्या डिनोट करते हैं, चेंज इन इनकम टू द चेंज इन इन्वेस्टमेंट एंड इट्स मैकेनिज्म. ओके, वी विल डिस्कस ऑल दीज थिंग्स. नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे मीनिंग ऑफ द फुल एम्प्लॉयमेंट एंड इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट. ओके, कि फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन क्या होती है, जब जहाँ पे इफ़ इन इकॉनमी इफ़ ए पर्सन हु इज़ एबल एंड विलिंग टू डू वर्क एंड गेट दी जॉब एट दी प्रिवेलिंग वेज रेट, जो भी वेज रेट प्रिवेल कर रहा है उस वेज रेट में वो क्या है, वो रेडी है वर्क करने को, उसको बोलते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन. ओके, नेक्स्ट है आप क्या पढ़ोगे इसमें, हम लोग इसमें पढ़ेंगे प्रॉब्लम ऑफ एक्सेस डिमांड एंड डेफिशिएंट डिमांड. ओके, सो एक्सेस डिमांड की सिंपल सिचुएशन और डेफिशिएंट डिमांड की सिचुएशन हम लोग ऑलरेडी क्लास 11 में पढ़ चुके हैं, प्राइस डिटर्मिनेशन में एक्सेस डिमांड की सिचुएशन, व्हेन डिमांड बिकम्स मोर देन दी सप्लाई. अब यहाँ पे हम लोग एक इंडिविजुअल डिमांड की बात नहीं कर रहे हैं, बिकॉज हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द मैक्रो इकोनॉमिक्स एंड इन द मैक्रो इकोनॉमिक्स वी ऑल आर टॉकिंग अबाउट द इकोनॉमी एज अ होल. That means we will talk about here AD and AS, aggregate demand and aggregate supply. So in the case of excess demand, we will talk about the when aggregate demand becomes more than the aggregate supply. This situation is called the excess demand, right? And next the situation that is deficient demand, which we can also say that it is the excess supply. Excess supply means when the AD is becomes less than the AS. Means जहाँ पे supply क्या हो जा रही है, ज़्यादा हो जा रही है, this situation is called the deficient demand. Right? इस situation को हम लोग क्या बोलते हैं, deficient demand. तो ये जो situation है ये equilibrium की condition नहीं होगी. इक्विलिब्रियम की कंडीशन वो केस होगा व्हेन
एडी एग्रीगेट डिमांड किसके इक्वल है, एग्रीगेट सप्लाई। बट इन नॉर्मल इकॉनमी में जब हम बात करते हैं तो ये सिचुएशन हमेशा प्रिवेल नहीं करता है। एक अन जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन इक्विलिब्रियम की कंडीशन होती है, जहाँ पे इक्विलिब्रियम की कंडीशन ना होती है, मतलब समटाइम्स और मोर ऑफ द टाइम्स एडी एएस से ज़्यादा होता है या एडी लेस होता है एएस से, ये सिचुएशन इकोनॉमी में ज़्यादा प्रिवेल करती है, राइट। सो इसमें क्या है, इसमें देखिए क्या है, प्रॉब्लम क्या क्या है, एक्सेस डिमांड की प्रॉब्लम क्या है, किसकी वजह से ये हो रही है, डेफिशिएंट डिमांड की प्रॉब्लम क्या है, कैसे इनको मेजर्स, किस मेजर्स के थ्रू हम इसको करेक्ट कर सकते हैं, जैसे गवर्नमेंट की जो स्पेंडिंग है, मतलब गवर्नमेंट का रेवेन्यू, गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर से कैसे हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, ये सारा हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका बात है गवर्नमेंट बजट की, ठीक है। गवर्नमेंट बजट में क्या क्या है आपको पढ़ना है, आपको पता है कि जो गवर्नमेंट है वो बजट प्रिपेयर करती है एवरी ईयर, ओके, एवरी ईयर वो उसको प्रिपेयर करती है, ठीक है, उसको प्रिपेयर करती है। उस प्रिपेयर करने के साथ ही क्या है कि गवर्नमेंट ये देखती है कि उसके व्हाट आर द डिफरेंट सोर्सेज ऑफ द रेवेन्यू एंड एट वेयर गवर्नमेंट विल डू द एक्सपेंडिचर, कि गवर्नमेंट के क्या क्या सोर्सेज हैं जहाँ से गवर्नमेंट रेवेन्यू अर्न करेगी और कहाँ कहाँ पे गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करेगी, ठीक है। तो उसमें गवर्नमेंट बजट पे देखना है, उसके मीनिंग देखेंगे, डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, गवर्नमेंट क्यों प्रिपेयर करती है, ठीक है, इसका एक कोई मोटिव तो होगा ना कि ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों गवर्नमेंट प्रिपेयर करती है रेवेन्यू को, क्यों उसके अर्न करती है, एक्सपेंडिचर कहाँ पे करना है क्यों देखती है, एंड व्हाट आर द डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स क्या हैं इसके, ये डिस्कस करना है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ रिसिट, कि जैसे ये अगर बजट है तो उसका रेवेन्यू रिसिट इसको बोलते हैं, उसके कैपिटल रिसिट, वी विल डिस्कस ऑल दीज थिंग वन बाय वन, यू नो नीड टू वरी, राइट। तो क्लासिफिकेशन अगर रिसिट की बात करते हैं तो उसमें क्या क्या आता है, रेवेन्यू रिसिट एंड द कैपिटल रिसिट। अगर हम लोग क्या एक्सपेंडिचर की बात करते हैं तो गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर, अब जैसे रेवेन्यू रिसिट में गवर्नमेंट का क्या क्या आ गया, जो भी डिफरेंट सोर्सेज है, दैट इज़ टैक्स के थ्रू, नॉन टैक्स रिसिट जो हो जाते हैं, एज वेल एज जब हम बात करते हैं दैट इज़ कैपिटल रिसिट की, जिसमें क्या क्या होते हैं, बोरिंग्स हो जाते हैं, और जब हम एक्सपेंडिचर तो गवर्नमेंट के रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, प्लान एक्सपेंडिचर, नॉन प्लान एक्सपेंडिचर, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, नॉन डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर, सो ये सारे क्या हैं, गवर्नमेंट के डिफरेंट सोर्सेज हो जाते हैं। नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे, इसमें मेजर्स पढ़ेंगे, किसके मेजर्स, ऑफ द गवर्नमेंट डेफिसिट, गवर्नमेंट के डेफिसिट के क्या क्या मेजर हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है रेवेन्यू डेफिसिट, सेकेंड हम लोग पढ़ेंगे फिस्कल डेफिसिट, एंड थर्ड वी विल डिस्कस द प्राइमरी डेफिसिट, ओके। ये सारे डेफिसिट गवर्नमेंट के जो होते हैं इनको हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग को क्या पढ़ना है, दैट इज़ बैलेंस ऑफ पेमेंट, राइट। बैलेंस ऑफ पेमेंट में हम क्या क्या देख रहेंगे, हम देखेंगे बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंट देखेंगे, व्हाई दी एनी कंट्री प्रिपेयर दी बैलेंस ऑफ पेमेंट एंड व्हाट इज़ बैलेंस ऑफ पेमेंट, ठीक है। फिर देखेंगे मीनिंग एंड कॉम्पोनेंट क्या है, इसके कॉम्पोनेंट क्या क्या होते हैं, बैलेंस ऑफ पेमेंट कॉम्पोनेंट में अगर हम लोग बात कर लेते हैं, करेंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, और डेफिसिट कहाँ पे होता है, बैलेंस ऑफ पेमेंट में डेफिसिट अगर हो रहा है तो क्यों हो रहा है, तो उसमें मीनिंग पढ़ेंगे डेफिसिट का, ठीक है, उसके कॉजेस क्या क्या हैं फॉरेन। फिर नेक्स्ट हम लोग क्या पढ़ेंगे, जैसे ऑटोनॉमस आइटम, एकोमोडेटिंग आइटम, फिर नेक्स्ट पढ़ना है हम लोग को फॉरेन एक्सचेंज रेट, व्हाट इज़ द फॉरेन एक्सचेंज रेट, एट वेयर द फॉरेन एक्सचेंज रेट विल डिटरमाइन, टाइप्स ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज रेट, दैट इज़ फिक्स एक्सचेंज रेट, फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट, मैनेज फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट, फिर डिटरमिनेशन ऑफ द एक्सचेंज रेट इन द मार्केट, डेप्रिसिएशन ऑफ करेंसी, अप्रिसिएशन ऑफ द डोमेस्टिक करेंसी, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, स्पॉट मार्केट, फॉरवर्ड मार्केट, डिफरेंट फंक्शंस ऑफ द फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, वी विल डिस्कस ऑल दीज थिंग्स वन बाय वन, राइट। सो इन दिस यू वी आर गोइंग टू डिस्कस ऑल दीज, बट इन द पार्ट ए इंट्रोडक्टरी इकोनॉमिक्स, सो यूनिट फाइव यूनिट्स आर देयर एंड टोटल 12 चैप्टर्स आर देयर, ओके। सो वी विल डिस्कस फर्स्ट ऑफ ऑल द सिलेबस वन बाय वन एंड वी विल कंटिन्यू
फादर, राइट। तो इसमें देखिए क्या है, पहला हम लोग देख रहे हैं इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में मैक्रो इकोनॉमिक्स, सो इन द मैक्रो इकोनॉमिक्स वी आर गोइंग टू स्टडी द फर्स्ट ऑफ ऑल मीनिंग ऑफ द मैक्रो इकोनॉमिक्स। ओके, सो मैक्रो इकोनॉमिक्स एंड व्हाट आर द डिफरेंट सब्जेक्ट मैटर एंड द स्कोप ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स। ओके, व्हाट आर द डिफरेंट स्कोप, किसका स्कोप क्या है, मैक्रो इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट मैटर क्या है, ये हम लोग इसमें पढ़ते क्या हैं, ठीक है। नेक्स्ट वी विल डिस्कस द इम्पॉर्टेंस ऑफ द मैक्रो इकोनॉमिक्स, कि मैक्रो इकोनॉमिक्स का इम्पॉर्टेंस क्या है, राइट। नेक्स्ट टॉपिक इसी चैप्टर वन में जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है, पढ़ेंगे जो दैट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड द मैक्रो इकोनॉमिक्स। ओके, सो व्हाट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड द व्हाट इज मैक्रो इकोनॉमिक, एज वेल एज उसके मीनिंग पढ़ेंगे, उसका इंटरडिपेंडेंस एंड द डिस्टिंक्शन, सॉरी फर्स्ट ऑफ ऑल इंटरडिपेंडेंस एंड डिस्टिंक्शन पढ़ेंगे, राइट। तो पहले हम लोग पढ़ेंगे कि मीनिंग क्या होती है माइक्रो इकोनॉमिक्स की। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे कि मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है, मैक्रो इकोनॉमिक्स की मीनिंग क्या होती है। उसके बाद हमें क्या पढ़ना है, दैट इज़ इंटरडिपेंडेंस ऑफ द माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड द मैक्रो इकोनॉमिक्स, की हाउ द माइक्रो इकोनॉमिक्स इज़ डिपेंडेंट अपॉन द मैक्रो इकोनॉमिक्स एंड हाउ मैक्रो इकोनॉमिक्स इज़ डिपेंडेंट अपॉन द माइक्रो इकोनॉमिक्स, राइट। ये पढ़ेंगे। नेक्स्ट हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वो है डिफरेंस बिटवीन द माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड द मैक्रो इकोनॉमिक्स, की माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। कि अगर हम लोग बात करते हैं कि माइक्रो इकोनॉमिक्स किसको बोलेंगे और मैक्रो इकोनॉमिक्स किसको बोलेंगे, तो उनके बीच का डिफरेंस हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे टू स्कूल्स ऑफ थॉट। ओके, टू स्कूल्स ऑफ थॉट पढ़ेंगे, दैट इज़ टू स्कूल्स ऑफ थॉट में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं द क्लासिकल स्कूल एंड द कीन्शियन स्कूल, राइट। क्लासिकल स्कूल क्या होता है और कीन्शियन स्कूल क्या होता है। तो क्लासिकल स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स एंड द कीन्शियन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, नेक्स्ट इसमें टॉपिक है डिफरेंस बिटवीन क्लासिकल स्कूल एंड कीन्शियन स्कूल। जो क्लासिकल स्कूल है और जो कीन्शियन स्कूल है, इन दोनों के बीच का बेसिक डिफरेंस क्या है, ठीक है। ये हम लोग इसी चैप्टर में पढ़ेंगे, चैप्टर वन में, राइट। नेक्स्ट है जो चैप्टर टू, दैट इज सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, हाउ द फंड और द मनी, बेसिकली मनी इनकम इज सर्कुलेटेड, हाउ इन विच फेजेस द मनी इज सर्कुलेटेड। सो वी विल टेक द फर्स्ट वन इज दैट इज बेसिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, व्हाट आर द डिफरेंट इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ एंड द नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ आर दोज एक्टिविटीज़ इन विच वी अर्न समथिंग, राइट। वेन एवर वी डू समथिंग सो वी गेट समथिंग इन रिटर्न, हम लोग उनके रिटर्न में कुछ ना कुछ मनी को जनरेट करते हैं। और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है वो सारी एक्टिविटीज़ थ्रू विच वी डू नॉट जनरेट एनी काइंड ऑफ इनकम। ओके, दोज एक्टिविटी नेवर एवर जनरेट दी मनी इन रिटर्न। ओके, मनी कोई भी रिटर्न में नहीं जनरेट करता है, ठीक है। जिसमें हम लोग सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में क्या क्या पढ़ेंगे, और दैट इज मीनिंग एंड द फेजेस ऑफ सर्कुलर फ्लो, मीनिंग क्या है सर्कुलर फ्लो की और उसके फेजेस क्या होते हैं, ठीक है, वो पढ़ेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे प्रिंसिपल्स क्या हैं सर्कुलर फ्लो के, व्हाट आर द डिफरेंट प्रिंसिपल्स ऑफ द सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम एंड प्रोडक्ट। ओके, इनकम और प्रोडक्ट के प्रिंसिपल्स क्या क्या हैं। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे व्हाट इज़ रियल फ्लो एंड व्हाट इज़ मनी फ्लो, ठीक है। रियल फ्लो में बेसिकली फ्लो किसका होता है, फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। मनी फ्लो में क्या होता है, फ्लो ऑफ द बेसिकली द मनी, मनी इज़ जनरेटिंग और मनी इज़ सर्कुलेटिंग इन द इकॉनमी, ठीक है। तो हम लोग इसकी बात करते हैं इसमें। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं डिफरेंस बिटवीन द रियल फ्लो एंड द मनी फ्लो, मनी फ्लो और रियल फ्लो का मीनिंग देखेंगे, उसके बाद इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखेंगे कि क्या डिफरेंस होता है दोनों में, ठीक। नेक्स्ट हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, मॉडल और द सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, कि डिफरेंट फॉर्म्स और सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के क्या क्या होते हैं। तो टू बेसिकली इसमें पढ़ने जा रहे हैं हम लोग टू सेक्टर मॉडल इन
सिंपल इकोनमी, ओके, टू सेक्टर मॉडल, मतलब टू सेक्टर क्या क्या हो गए, हाउस होल्ड सेक्टर और दी फर्म सेक्टर, इसको हम लोग क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। और टू सेक्टर इकोनमी जिसमें हम लोग एक फाइनेंशियल सिस्टम के साथ करेंगे, फाइनेंशियल सिस्टम मीन्स वो सारे सिस्टम थ्रू विच इनकम क्या होती है, जनरेट होती है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, कहीं भी बैंकिंग से बोरो भी कर सकते हैं और लेंड भी कर सकते हैं। बट अगर विदाउट फाइनेंशियल सिस्टम में बात करेंगे तो वहाँ पे कोई भी फाइनेंशियल सिस्टम नहीं होगा, मतलब कोई भी मनी का बोरोइंग और लेंडिंग नहीं होगा, कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक जो हमें पढ़ना है दैट इज़ लीकेजेस एंड दी इंजेक्शन, ओके। सो व्हाट इज़ द मीनिंग और व्हाट इज़ द लीकेज एंड व्हाट आर द इंजेक्शन, ओके। लीकेज मीन्स इट इज़ द विथड्रॉ ऑफ मनी फ्रॉम द इकॉनमी एंड एडी इंजेक्शन मीन्स टू इंजेक्ट समथिंग, लाइक वी एड मनी इन द इकॉनमी, ओके। इंजेक्शन में, लीकेज में क्या करेंगे, लीकेज मतलब लीक होना, लीक होने का मतलब है कि मनी जो है वो क्या हो रहा है, बेसिकली लीक कर रहा है, कहाँ से, इकोनॉमिक से, मतलब मनी विथड्रॉ कर रहा है। और इंजेक्शन मतलब मनी क्या हो रहा है, इंजेक्ट कर रहा है इन द इकॉनमी। नेक्स्ट हम बात किसकी करते हैं, मीनिंग ऑफ द स्टॉक एंड फ्लो। सो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ स्टॉक एंड व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ फ्लो। सो व्हेन वी टॉक अबाउट द स्टॉक, इट इज़ द वेरिएबल विच डील्स विद द एट अ पॉइंट ऑफ टाइम, पॉइंट ऑफ टाइम की बात करते हैं, और फ्लो में हम लोग एट अ पीरियड ऑफ टाइम बात करते हैं, किसी भी पीरियड ऑफ टाइम में हम लोग क्या करते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। रिलेशन क्या होता है स्टॉक और फ्लो का, कि अगर स्टॉक है और फ्लो है उनके बीच में कैसा रिलेशन है, ठीक है। थर्ड चैप्टर दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट इज़ नेशनल इनकम एंड दी रिलेटेड एग्रीगेट्स एंड सम बेसिक कंसेप्ट, ओके। नेशनल इनकम क्या है, उसके रिलेटेड एग्रीगेट्स क्या हैं और बेसिक उसके कंसेप्ट क्या हैं, उनको हम लोग देखेंगे, ओके। पहला हो गया आपका एंड यूज़ ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स, जो भी गुड्स हैं उनका क्लासिफिकेशन, उनका यूज़ कैसे हो रहा है, उसका एंड कहाँ पे है, एंड मीन्स कि उस गुड्स का यूज़ का एंड कहाँ पे हो रहा है, मतलब कहाँ पे वो बेसिकली किसके थ्रू वो यूज़ किया जा रहा है, वेदर इट इज़ फ्रॉम दी, इट इज़ फॉर दी प्रोड्यूसर और फॉर दी कंज्यूमर, राइट। इसको हम लोग डिस्कस करते हैं, तो देखते हैं दैट इज़ क्लासिफिकेशन ऑफ प्रोड्यूसर गुड्स। प्रोड्यूसर गुड्स क्या होते हैं, फीचर्स ऑफ द इंटरमीडिएट गुड्स, जो जो इंटरमीडिएट गुड्स होते हैं, फीचर्स ऑफ द फाइनल गुड्स, जो भी डिफरेंट फाइनल गुड्स होते हैं, डिफरेंस किसका, इंटरमीडिएट गुड्स एंड दी फाइनल गुड्स, व्हाट आर द डिफरेंट, इंटरमीडिएट गुड्स क्या होते हैं उसके और फाइनल गुड्स क्या क्या होते हैं उनको देखेंगे, डिफरेंस बिटवीन कंजप्शन एंड दी कैपिटल गुड्स, व्हाट आर द डिफरेंट कंजप्शन गुड्स एंड व्हाट आर द डिफरेंट कैपिटल गुड्स, इनको हम लोग थोरोली डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग जो पढ़ रहे हैं दैट इज़ मीनिंग एंड टाइप्स ऑफ दी इन्वेस्टमेंट, ओके। इन्वेस्टमेंट क्या होता है और किस किस टाइप का इन्वेस्टमेंट होता है। सो इन्वेस्टमेंट मीन सिंपली एडिशन टू दी एग्जिस्टिंग कैपिटल स्टॉक, जो भी ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है उसमें हम लोग क्या करते हैं, एडिशन करते हैं। कैसे एडिशन करते हैं, मतलब कुछ ना कुछ इन्वेस्ट करके उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट, ओके। सो दे आर ऑल्सो सम डिफरेंट टाइप्स ऑफ दी इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट के क्या होते हैं डिफरेंट टाइप भी होते हैं। अब उन टाइप्स में हम लोग किसकी किसकी बात करते हैं, दैट इज़ वी ऑलवेज टॉक अबाउट दी दैट इज़ ग्रॉस इन्वेस्टमेंट एंड दी कैपिटल इन्वेस्टमेंट। ग्रॉस इन्वेस्टमेंट होता है उसमें और क्या होता है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है। सो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट एंड दी नेक्स्ट वी विल डिस्कस दी ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, GDCF जिसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट में, दैट इज वेट दैट इज ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन और इसको हम लोग और क्या बोलते हैं, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट, ठीक है, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। और बेसिकली हम लोग क्या बोलते हैं, GDCF ग्रॉस डोमेस्टिक कैपिटल फॉर्मेशन, ओके, GDCF। और नेक्स्ट हम लोग इसमें क्या पढ़ेंगे, नेट इन्वेस्टमेंट। सो ग्रॉस एंड नेट
is totally different. It's not totally different. It is totally depend upon the depreciation. Okay, so when we add depreciation in net, it becomes equal to the gross investment. Okay.